नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल मस्ती मंत्रा पे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ एक आम बीमारी जिसे हम सर्दियों जुखाम के नाम से जानते हैं। दोस्तों, वैसे तो ये एक साधारण सी बीमारी है, परंतु कभी कभी ज़्यादा बढ़ जाने पर ये बहुत ज़्यादा तकलीफ भी देती है। तो आज दोस्तों मैं इसी के बारे में घरेलू नुस्खे बताऊँगा कि किस तरीके से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, सर्दियों जुखाम नाक का साधारण संक्रमण रोग है जो गले और कभी कभी कान को भी प्रभावित करता है। यह वायरस के कारण होने वाला रोग है। यह एक प्रकार की संक्रमित बीमारी है जिसका उपचार लक्षणों के आधार पर किया जाता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि आखिर ये होता कैसे है। दोस्तों, यह रोग श्वास मार्ग में अधिक संक्रमण के द्वारा होता है तथा यह रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में तेजी से फैलने वाला रोग है और यह रोग एक रोगी व्यक्ति से दूसरे स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क में आने से होता है। दोस्तों, ये वातावरण में बदलाव के कारण भी होता है। आइए दोस्तों, अब इसके लक्षण क्या क्या हैं वो जान लेते हैं। दोस्तों, इसके लक्षण हैं जैसे कि नाक और गले में जलन, नाक द्वार में पानी निकलना, रोगी का सिर दर्द होना, बुखार आना, बदन दर्द होना, आँख में दर्द होना, भूख न लगना, अधिक नींद आना, कुछ भी अच्छा न लगना, गले में हल्की हल्की खराश रहना। तो अभी तक हमने देखा कि उसके लक्षण क्या क्या हैं, सिम्टम्स क्या क्या हैं जुखाम के। अब जान लेते हैं कि उसके ट्रीटमेंट क्या है, उसके उपचार क्या क्या है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। दोस्तों, इस केस में रोगी को बहुत आराम करना चाहिए तथा नाकों को साफ रखना चाहिए, गर्म पानी पीना चाहिए और हो सके तो पानी में नमक डालकर पिए और गर्म पानी का भाप लें। तो भाप लेने से क्या होता है दोस्तों कि नाक जो होती है वो खुल जाती है और फेफड़े का जो मुस्क होता है वो सारा का सारा बाहर आ जाता है, जिससे कफ की जो समस्या होती है वो दूर हो जाती है। दोस्तों, सर्दी एवं जुखाम वाले रोगी को अधिक पतला एवं प्रोटीन से भरा हुआ भोजन एवं आहार लेना चाहिए और दोस्तों उनको संतरा, टमाटर इस जैसे विटामिन सी वाले फलों का आहार खाना चाहिए जो व्यक्ति को पूर्ण रूप से सही कर सके। संक्रमित व्यक्ति को एक अलग रूम में रहना चाहिए तथा खुले में ना थूकना चाहिए तथा नाक में कोई भी नाक की दवा डाल लेनी चाहिए तथा रोगी को एंटीबायोटिक दवा लेनी नहीं करना चाहिए, उससे उसको दूर ही रहना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो सर्दी और जुखाम इतनी बड़ी बीमारी नहीं है जिसके लिए आपको हॉस्पिटल जाना पड़े, इसका घरेलू उपचार भी है। तो आइए दोस्तों मैं कुछ घरेलू उपचार बता दूं इसके सर्दी और जुखाम के, जिससे कि रोगी को बहुत ज़्यादा लाभ पहुंचेगा। जैसे कि दोस्तों, सर्दी जुखाम जिसको हो जाता है उन रोगियों को हल्दी, गुड़, तुलसी के पत्ते एवं काली मिर्च का काढ़ा बनाकर पीना चाहिए। इससे रोगी जल्द ही ठीक हो जाता है। तथा दोस्तों, रोगी को हल्का गुनगुने पानी में अजवाइन डालकर दिन में 2-3 बार पीना चाहिए, इससे भी सर्दी ठीक होती है। तथा दोस्तों, अगर कई लोगों की शिकायत रहती है कि गले में बहुत ज़्यादा खराश रहती है या फिर गले में दर्द होता है, पानी पीने में भी दर्द होता है, उस केस में आप क्या कर सकते हैं, उस केस में आप गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर कुल्ला करें, गला साफ हो जाएगा तथा गले का जो दर्द है वो भी धीरे धीरे गायब हो जाएगा। और दोस्तों, अगर आपकी नाक बंद है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, उस केस में आप गर्म पानी में थोड़ा सा बाम डालकर उसका भाप लें, इससे नाक खुल जाएगी और बहुत आराम मिलेगा। और दोस्तों, वैसे तो हम जानते हैं कि जो हल्दी है वो बहुत ही लाभकारी है, जुखाम में तो बहुत ही ज़्यादा। दोस्तों, जुखाम को ठीक करता है हल्दी। हल्दी को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, हल्दी को हम गर्म दूध में डालकर रात को सोने से पहले पी सकते हैं। इससे क्या होता है, बहुत आराम पहुंचेगी और बहुत गर्माहट मिलती है शरीर में, जो कि सर्दी को ठीक होने में बहुत लाभ पहुंचाता है। और दोस्तों, हम तुलसी के पत्ते का भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, तुलसी के 4-5 पत्ते और अदरक के साथ पानी में 15 मिनट तक उबाल कर पी जाए और शहद नींबू का गुनगुने पानी में डालकर पी ले तो सर्दी में बहुत आराम मिलेगा। दोस्तों, इसमें लहसुन, अदरक, काली मिर्च का काढ़ा बनाकर भी पी लें, इससे भी सर्दी ठीक हो सकती है। तो लहसुन, अदरक भी बहुत लाभकारी है। दोस्तों, ऐसे बहुत सारी बीमारियां हैं जिसका इलाज की हमारे घर में ही मौजूद है, बस ज़रूरत है सिर्फ हमें अवेयर होने की, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने की। तो दोस्तों, ऐसे ही घरेलू नुस्खे पे मैं वीडियो बनाता रहूँगा जिससे आप और आपका परिवार सुखी रहे और स्वस्थ रहे। तो दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करें, इस पे कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसा लगा। और अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल की जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई अपना नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन जाती रहे।
और दोस्तों हमारे चैनल का फेसबुक पर भी पेज है, आप वहाँ भी जाकर भी उसको फॉलो कर सकते हैं। उससे भी क्या होगा कि आपको उसकी पूर्ण जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।